Hello guys, welcome to Manyavar Education. So all the law 5 years aspirants, there is an update for colleges as well as students. Exactly, this is not an update, but yes, कुछ instruction release किए गए हैं CET self की तरफ से with regards to the documentation, with regards to the institutional level round, admission cancellation. अगर आपने receipt upload करी है, original document upload नहीं किया है, so yes, आपको वो कैसे कब तक upload करना है, and अगर आपने वो upload नहीं किया, then obviously all will have to apply through open category if you are found eligible. So yes, उसके regarding instructions out हुई है, and ये publish हुआ था 4th of August 2023. So yes, देख लेते हैं कि ये cap round 3 को लेकर जो notice आई है, notice 3, उसमें क्या-क्या instructions है. So to check that, all you have to do is visit CET cell website, click on LLB 5 years, and here you all can see this particular update, notice 3 for cap round 3. We'll just click on it and check what all instructions have been released. So here you all can see there are few basic instructions जिसके बारे में हमने हमारे सारे update videos में continuously ये सारे pointers repeat किए हैं with regards to your documentation, with regards to the seat acceptance fees and the cap round as well as institute level round as well. So yes, we'll check these instructions one by one. So सबसे पहले यहाँ पे clearly mention कर दिया गया है that colleges are informed not to verify the details filled in the CET application form as it was only for the CET examination. So आपके CET form में आपने जो भी details fill की थी, obviously colleges जो है वो details check नहीं करेंगी because that was specifically for your CET examination only. In any case, college will not force you to submit the hall ticket of your CET examination. College has to verify the details जो आपने आपके CAP application form में fill की हुई है. Yes, आपने जो CAP round process में जो आपने form fill किया है, so वही जो details है वो check की जाएगी, but जो CET form में application form में आपने details fill की है, obviously वो verify नहीं होगी, but application form जो आपका CAP का है वो consider किया जाएगा. Next, only freeze option is available in the candidate login to freeze the admission for the cap round 3. Obviously, because cap round 3 जो की है, आप almost एक last round consider कर सकते हो, because अगर आप institute level round तक जाते हो, तो वहाँ पे जो है seats बहुत कम होती है, बहुत limited seats होती है, so yes, it is advisable that cap round 3 तक भी आपको अगर कोई college allot हो जाती है, तो it's always better to take the admission. यहाँ पे आप देख सकते हो, candidate can freeze the allotted seat of round 3, obviously by paying the seat acceptance fee of rupees 1000, जो कि obviously portal पे भी mention किया जाता है, जब आप seat allocation, seat confirmation की जब update आई हुई थी तब. If seat acceptance fees of rupees 1000 is already paid, अगर आपने already pay कर दिया है seat acceptance fee, तो फिर जो है आपको वापस से pay करने की ज़रूरत नहीं है. Once paid, that is enough. Candidates admitted in round 1, round 2 and round 3, जितने भी candidates जिनका जो है admission confirm हो गया है, in 1, 2 and 3 round, they will have to submit the original document. All these documents जो यहाँ पे mention है, ये सारे certificates जो आपको यहाँ पे list किए हुए दिख रहे हैं, अगर आपने इन में से कोई भी certificate का जो है receipt upload किया हुआ है, original document submit या upload नहीं किया हुआ है, make sure to do it till the last date of the cap round 3, which is 9th of August 2023. आज जो डेट है, that is 5th of August 2023. Still you have time in your hand. So make sure that आप डेडलाइन से पहले जो है डॉक्यूमेंट का प्रोसेस कंप्लीट कर लो. कॉलेजेस शुड इंटीमेट द कैंडिडेट टू सबमिट एंड अपलोड द ओरिजिनल CVC, TVC, NCL एंड EWS सर्टिफिकेट. यस, कॉलेजेस भी आपको इन्फॉर्म करेगी. दे माइट इन्फॉर्म यू थ्रू मेल, SMS, or you will have to visit the college. So yes, keep checking for these messages updates and make sure that aap apke jo registered phone number pe active bhi raho. Those students who have been admitted in round 1 and round 2 on the basis of their receipt, jisne bhi original document submit nahi kiya hai but receipt upload ki hui hai of the particular application to obtain the CVC, TVC, NLC, EWS, इन सारे स्टूडेंट्स को कॉलेज की तरफ से जो है अपडेट आ जाएगा टू अपलोड दीज ओरिजिनल
documents. कैंडिडेट्स हु हैव बिन अलॉटेड कॉलेज इन राउंड थ्री इन रिजर्व कैटेगरी. अब यहाँ पे आप देख सकते हो जितनी भी स्टूडेंट्स ने रिजर्व कैटेगरी के थ्रू जो है अप्लाई किया हुआ था, सीट्स अप्लाई की हुई थी ऑन द बेसिस ऑफ द रिसीव बट ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो है सबमिट नहीं किए थे ऑफ दीज पर्टिकुलर सर्टिफिकेट्स, देन कॉलेज शुड वेरीफाई द ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स एट द टाइम ऑफ द एडमिशन. सो आपके जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स है वो आपके एडमिशन के टाइम पे वेरीफाई होंगे. सो मेक श्योर कि आपके जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है जो आपके एडमिशन के टाइम पे लगने वाले हैं, मेक श्योर यू कैरी ऑल दोज इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स एंड even upload the same on the portal. Without the original documents or certificate, आप जो है कॉलेज में एडमिशन नहीं ले पाओगे. कॉलेज विल नॉट एडमिट यू एंड आपका जो है एडमिशन में प्रॉब्लम हो सकती है एंड ओवरऑल कॉलेज भी रिस्पॉन्सिबल होगा फॉर द रॉन्ग एडमिशन. नो कैंडिडेट इज़ टू बी एडमिटेड विदाउट दीज ओरिजिनल सर्टिफिकेट इन राउंड थ्री. जितने भी स्टूडेंट्स को राउंड थ्री में जो है कॉलेज अलॉट हुआ है, सीट अलॉट हुई है, अगर आपके पास जो है ये सारे डॉक्यूमेंट्स नहीं है, सो यस आपको जो है एडमिशन वहाँ पे अलॉट नहीं होगा. द कैंडिडेट्स हु हैव फेल्ड टू सबमिट एंड अपलोड द नेसेसरी सर्टिफिकेट, दे आर एडमिशन शाल बी कैंसल्ड बाय द कॉलेज थ्रू इट्स लॉग इन और थ्रू द लॉग इन सिस्टम. सो यस यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो कि जो आपका एडमिशन है वो कैंसिल हो जाएगा अगर आपने डॉक्यूमेंट्स ऑन टाइम प्रॉपरली अब सबमिट नहीं किए तो. द कैंडिडेट्स मे अप्लाई फॉर द इंस्टीट्यूट लेवल राउंड. अब जिन भी स्टूडेंट्स को जो है कैप 1, 2, 3 में जो है कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है या फिर आपने जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं किया है एंड यू हैव फेल्ड टू सबमिट ऑल दी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जिसकी वजह से जो है आपका एडमिशन कैंसिल हो गया है, देन यू ऑल हैव अ चांस टू पार्टिसिपेट इन द इंस्टीट्यूट लेवल राउंड. बट यहाँ पे कंडीशन है थ्रू ओपन कैटेगरी एंड दिस इज़ ओनली पॉसिबल इफ़ यू मीट द रिक्वायरमेंट्स एंड कंडीशंस फॉर द ओपन कैटेगरी, ओनली देन जो हो आप इसके लिए एलिजिबल होते हो फॉर द इंस्टीट्यूट लेवल राउंड. सो मेक श्योर दैट यहाँ तक मेस क्रिएट करने की प्रॉब्लम ना आए. यू ऑल आर ऑलरेडी सॉर्टेड विथ ऑल द रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स. इफ एनी एडमिटेड कैंडिडेट इन राउंड 1, 2 and 3 विश टू पार्टिसिपेट इन द इंस्टीट्यूट लेवल राउंड विच इज़ द राउंड 4, अगर आपको कॉलेज अलॉट हो गया है, आपने एडमिशन ले लिया है 1, 2, 3 कैप राउंड में, जो जिस भी कैप राउंड में आपको कॉलेज अलॉट हुई है, सीट अलॉट हुई है, बट फिर भी आप जो है पार्टिसिपेट करना चाहते हो इंस्टीट्यूट लेवल राउंड में, देन व्हाट यू ऑल हैव टू डू इज़ जो भी कॉलेज आपको राउंड 1, राउंड 2 या राउंड 3 में अलॉट हुआ है उस पर्टिकुलर कॉलेज का में जो है आपको एडमिशन कैंसिल करना होगा. वंस यू कैंसिल योर एडमिशन थ्रू द लॉग इन, then only he or she will be eligible to participate in the institute level round which is nothing but round 4, okay. But it is highly advisable guys that aap jo ho aapko jo bhi seat allot hui hai in cap round 3, 2 or 1 usme jo hai aap admission le lo, because yahan pe aap dekh sakte ho institute level round jo ki round 4 hota hai wahan pe kafi kam seats available hoti hai. So yes, don't बी डिपेंडेंट ऑन दिस पर्टिकुलर राउंड. अगर आपका कॉलेज अलॉट हुई है, टेक द एडमिशन एंड स्टार्ट विथ योर कोर्स. द कैंडिडेट्स हु हैव अपलोडेड रिसीप्ट ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ दीज पर्टिकुलर सर्टिफिकेट्स इन द कैप एप्लीकेशन फॉर्म, इफ़ हैव नॉट रिसीव्ड द डॉक्यूमेंट्स, अगर स्टिल आपको जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स रिसीव नहीं हुए हैं, आपने अप्लाई किया हुआ है फॉर दीज डॉक्यूमेंट्स, देन दे शुड एडिट एप्लीकेशन फॉर्म टू बी एलिजिबल फॉर एलोकेशन, सीट एलोकेशन और कॉलेज एडमिशन थ्रू द ओपन कैटेगरी इन द इंस्टीट्यूट लेवल राउंड. बट मेक श्योर कि आप जब ओपन कैटेगरी के थ्रू अप्लाई करोगे, आपके पास ऑब्वियसली डॉक्यूमेंट्स उसके होने चाहिए एंड जो भी शेड्यूल दिया है कैप के पोर्टल पर, मेक श्योर टू रीड द डेडलाइंस एज वेल. एज आई सेड अर्लियर, जितने भी स्टूडेंट्स जो है कैप राउंड 3, 2 or 1 में उनको जो कॉलेज अलॉट हुआ है, ट्राई टू सीक एडमिशन इन द अलॉटेड कॉलेज, बिकॉज अगर आप इंस्टीट्यूट लेवल राउंड में पार्टिसिपेट करते हो 1, 2 and 3 में एडमिशन कैंसिल करके, सो डेफिनेटली यहाँ पे आपको एक चीज़ समझ लेना है कि सीट्स बहुत कम होती है. सो यस एडमिशन के चांसेस यहाँ पे जो है बहुत कम होते हैं आपके. प्रोबेबिलिटी ऑफ वेकेंसी फॉर इंस्टीट्यूट लेवल राउंड 4 may be very less, okay. So yes, it is highly advised for the candidates to take a very wise and judicious decision for their admission.
सो यस गाइस, ये पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शंस जो है आउट हुई है फॉर द स्टूडेंट्स एंड फॉर कॉलेजेस एज वेल, एंड आई होप दीज इंस्ट्रक्शंस आर क्लियर एंड अभी कोई डाउट आपको क्वेरी नहीं है. मेक श्योर टू रीड दीज इंस्ट्रक्शन एज गाइडलाइंस ट्वाइस थ्राइस सो दैट यू आर सॉर्टेड विद द प्रोसेस एज वेल. एंड स्टिल इफ यू हैव एनी डाउट एंड क्वेरी यू कैन डेफिनेटली कॉमेंट इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो, या आप नीचे दिए गए कैप राउंड के नंबर पर कॉल करके भी हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हो. So yes guys, that was it about this update, about this notification, and make sure to subscribe Maneuver Law Entrance channel. And अगर आप ये video देख रहे हो Maneuver Education पे, make sure to subscribe Maneuver Law Entrance because आपको ऐसी ही सारी updates जो है सबसे पहले हमारे channel पे देखने को मिल जाएगी. So yes guys, stay connected with us and until then I will see you in the next upcoming video.